मध्य प्रदेश के पेंच नेशनल पार्क के पास देर रात एक अजीबोगरीब घटना सामने आई। आरोप है नशे में धुत राजू पटेल नामक एक व्यक्ति ने बाघ को बड़ा बिल्ला समझकर बियर ऑफर करने की कोशिश की। घटना तड़के करीब 3 बजे की है, जब राजू घर लौटते वक्त बाघ के आमने सामने आ बैठे। खुशकिस्मती से ना तो बाघ ने हमला किया और ना ही व्यक्ति ने कोई उकसाने वाला कदम उठाया। दोनों एक दूसरे को देखकर अलग हो गए। वन विभाग ने बाद में सीसीटीवी फुटेज देकर घटना की पुष्टि की और स्थानीय लोगों को चेतावनी दी। शराब के नशे में जंगल के पास जाना खतरनाक है। सवाल उठता है, क्या यह सिर्फ एक हास्यास्पद घटना है या वन जीवों के प्रति सतर्कता का गंभीर संकेत?